पंजाब काबीना में शामिल वुज़रा के लिए नई गाड़ियां खरीदने की तैयारी कर ली गई। आपको बताएं कि महकमा खजाना पंजाब के मुताबिक सूबाई वुज़रा के लिए नई कारें खरीदने की समरी इरसाल कर दी गई। महकमा खजाना के मुताबिक काबीना में शामिल 37 वुज़रा में से 36 के लिए नई कारें खरीदी जाएंगी। समरी के मतन के मुताबिक 5 मुआविनीन खुसूसी और 5 स्पेशल असिस्टेंट को भी नई कारें मिलेंगी। नई कारें खरीदने के लिए 16 करोड़ से जायद रकम खर्च होगी। महकमा खजाना पंजाब का कहना है कि समरी मंजूर होते ही नई कारों की खरीदारी का टेंडर भी जारी कर देंगे।